गहरे जंगल में एक बहुत बड़ा आम का दरख्त था। जंगल के जानवर कहते थे कि वो आम दरख्त नहीं, जादुई दरख्त है। इस दरख्त पर साल में सिर्फ एक बार सुनहरी आम उगते थे। जो जानवर वो आम खा लेता, उसकी एक ख्वाहिश पूरी हो जाती। पूरा जंगल उस दरख्त की हिफाजत करता है। इसी जंगल में एक बंदर रहता था, जिसका नाम टिप्पू था। टिप्पू बहुत चालाक था, मगर थोड़ा लालची भी था। वो अक्सर दूसरों के फल चुरा लेता और फिर मासूम बन जाता। एक दिन जंगल के बादशाह शेर ने सब जानवरों को जमा किया और कहा, कल रात जादुई आम पक जाएगा। सिर्फ सबसे ईमानदार जानवर ही उसे हासिल करेगा। ये सुनकर सब जानवर खुश हो गए, मगर टिप्पू खामोशी से सोचने लगा, अगर मैं रात को चुपके से आम ले लूं तो फिर सारी ताकत मेरे पास होगी। रात हुई, चांदनी पूरे जंगल पर फैल गई। सब जानवर सो गए। टिप्पू आहिस्ता आहिस्ता दरख्त के करीब पहुंचा। सुनहरी आम चमक रहा था। जैसे ही उसने आम तोड़ा, अचानक पूरा दरख्त रोशन हो गया। एक खौफनाक आवाज गूंजी, जो लालच करेगा वो अपनी सबसे कीमती चीज खो देगा। टिप्पू घबरा गया, लेकिन उसने जल्दी से आम खाने की कोशिश की। अचानक उसकी आवाज गायब हो गई। वो चीखना चाहता था, मगर मुंह से आवाज ही नहीं निकल रही थी। टिप्पू खौफ से कांपने लगा। सुबह होते ही पूरा जंगल जमा हो गया। शेर ने गुस्से से पूछा, जादुई आम किसने चुराया? टिप्पू एक दरख्त के पीछे छुपा हुआ था। उसकी आंखों में खौफ था। वो सच बताना चाहता था, मगर उसकी आवाज तो जा चुकी थी। तब एक नन्ही खरगोशी आगे आई। उसका नाम चिंचिन था। चिंचिन ने टिप्पू को देखा और समझ गई कि गलती उसी से हुई है। सब जानवर गुस्से में थे। लोमड़ी बोली, इसे जंगल से निकाल दो। रीछ बोला, इसने सबको धोखा दिया है। मगर चिंचिन आहिस्ता से बोली, गलती हर कोई करता है, मगर अगर कोई दिल से पछताए तो उसे एक मौका मिलना चाहिए। ये सुनते ही जादुई दरख्त दोबारा चमकने लगा। हवा तेज चलने लगी, पत्ती हिलने लगे। फिर वही गूंजदार आवाज आई, माफी सबसे बड़ा जादू है। अचानक टिप्पू की आवाज वापस आ गई। वो रोने लगा और बोला, मुझे माफ कर दो, मैं दोबारा कभी लालच नहीं करूंगा। उस दिन के बाद टिप्पू बदल गया। अब वो दूसरों की मदद करता, खाना बांटता और कभी झूठ नहीं बोलता था। जंगल के जानवर भी बच्चों को एक बात जरूर सिखाते थे, लालच नुकसान देती है, मगर सच्ची माफी इंसान को बदल देती है। नन्हे जानवरों की मजेदार कहानियाँ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें।